नमस्कार दोस्तों, मैं ज्ञानेंद्र तिवारी और आप देख रहे हैं चैनल ई ज्ञान। दोस्तों, कई बार हम लोगों के साथ ऐसा होता है कि हम लोग भी अनबॉक्सिंग की वीडियोस डालना चाहते हैं, प्रोडक्ट का रिव्यूज करना चाहते हैं, पर हम लोगों के पास अनबॉक्सिंग करने के लिए प्रोडक्ट होते नहीं हैं, या फिर कई ऐसी कंपनियां हैं जो कि प्रोडक्ट अपने अवेलेबल कराती हैं रिव्यू के लिए, लेकिन हम लोगों को उनके बारे में पता नहीं रहता, जिसकी वजह से हमें ये फ्री के प्रोडक्ट्स नहीं मिल पाते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ही साइट के बारे में बताने जा रहा हूं जहां पर आप रिव्यू के लिए फ्री प्रोडक्ट्स पा सकते हैं और आप उनको टेस्ट करिए, रिव्यू करिए, उनका अनबायस्ड रिव्यू दीजिए और उसके बाद आप उन प्रोडक्ट्स को साथ में रख भी सकते हैं। तो आइए देखते हैं किस तरह से ये वेबसाइट काम करती है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ब्राउजर में जाके एक्सबर्ड सर्च करते हैं। ये देखिए एक्सबर्ड्स, ये देखिए हमारा साइट खुल गई है। एक्सबर्ड एक्सप्लोर इनोवेटिव गैजेट्स एंड डिज़ाइन, यहाँ से आप लॉग इन कर सकते हैं और भी बहुत से इसमें आपको लिंक्स दिए हुए हैं, ट्रायल, डिस्कवर, साइन अप, पर्क्स। तो आइए सबसे पहले हम लोग साइट के लिंक पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों, ये देखिए expert.com साइट खुल गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों को साइन अप करना होगा, तो हम लोग साइन अप कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये हम लोगों का देखिए साइन अप पेज खुल गया है। यहाँ पर आप चाहें तो गूगल प्लस के साथ या फिर फेसबुक के साथ या फिर आप लिंक्डइन के साथ भी साइन अप कर सकते हैं। यहाँ पर मेरा पहले से अकाउंट है तो मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, ये देखिए हम लोग लॉगिन हो चुके हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, ये लिंक है क्राउड टेस्टिंग का। यहाँ से ही आप जो है ये रिव्यू के लिए प्रोडक्ट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो हम लोग क्राउड टेस्टिंग लिंक पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर क्राउड टेस्टिंग लिंक पे आप आएंगे तो देखेंगे यहाँ कई प्रोडक्ट्स आपको लिस्ट पे दिए हुए होंगे और आप जिस भी प्रोडक्ट का टेस्ट करना चाहते हैं, रिव्यू करना चाहते हैं, तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे साथ में ये भी दिया हुआ है कि कितने दिन और उसके ऊपर बाकी हैं इस प्रोडक्ट के लिए, कि आप इतने दिन के भीतर ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ये है मिनी डिजिटल वीडियो कैमरा DVR, यहाँ पर आप कुछ 24 दिन अभी इस कॉन्टेस्ट में बाकी हैं। आप चाहे तो 24 दिन के अंदर ही इस प्रोडक्ट की क्राउड टेस्टिंग के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही एक ये है एम स्पार्कलिंग स्टार वॉच डेथ वेडर शेप 3D लैम्प। यहाँ पर आपके पास 18 दिन बचे हैं और नीचे आके देखते हैं। देखिए, जैसे आपका ये प्रोडक्ट है, इसमें आपके 13 दिन बचे हुए हैं और ये आपका नॉइस कैंसलिंग ब्लूटूथ हेडफोन्स है, यहाँ पे आपके 8 दिन बचे हुए हैं। ऐसे ही है प्रोडक्ट्स और भी। तो यहाँ पर दोस्तों, आपको या तो प्रोडक्ट फ्री में मिलते हैं टेस्ट करने के लिए या फिर वो एक डिस्काउंटेड प्राइस में मिलते हैं। तो मैं यहाँ पे हर एक लिंक को क्लिक कर देता हूँ ताकि आप आसानी से देख पाएँ। तो दोस्तों, ये देखिए हमारा डिजिटल वीडियो कैमरा का लिंक पे हम आ गए। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका क्राउड टेस्टिंग प्राइस क्या है, फ्री है और ये आपको फ्री में शिप भी करेंगे और इसके में 24 दिन का टाइम लेफ्ट है और इसमें अवेलेबल यूनिट्स एक ही है। मतलब ये सिर्फ एक सैंपल देंगे, आप में से कई लोग इसमें से अप्लाई करेंगे, जितने भी लोग अप्लाई करेंगे उसमें से ये एक पार्टिसिपेंट को सिलेक्ट करेंगे और उसको ही ये फ्री सैंपल देंगे। ये देखिए इन्होंने यहाँ पे क्या लिखा है, आवर स्पॉन्सर विल ऑफर फ्री सैंपल टू वन एप्लीकेंट इन एक्सचेंज फॉर अनबायस्ड रिव्यू, अप्लाई नाउ फॉर अ चांस टू टेस्ट एंड कीप दिस प्रोडक्ट। मतलब कि आपको इसके लिए एक जो है अनबायस्ड रिव्यू देना होगा। आपको प्रोडक्ट अच्छा लगता है तो उसका अच्छा रिव्यू दीजिए, आपको जो प्रोडक्ट में कमियाँ लगती हैं वो बताइए और यहाँ पर आप जो है अप्लाई करके आप ये प्रोडक्ट जीत सकते हैं और इसका आप रिव्यू दीजिए और इसको रखिए। तो यहाँ से हम अप्लाई कर देते हैं। तो दोस्तों, अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद ये हमारे पास एक फॉर्म खुल के आता है। यहाँ पर आपको जो है आपसे रिलेटेड इंफॉर्मेशन देनी होती है, जैसे कि पर्सनल इंफॉर्मेशन, जेंडर, कंट्री, आपका बिजनेस टाइटल क्या है और आपकी कंपनी का नाम क्या है। तो मैंने यहाँ पर सिंपल सा भर दिया है क्योंकि बिना इसको फॉर्म फिल किए मैं आगे नहीं बढ़ सकता हूँ। यहाँ पे एक आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, व्हाई आर यू इंटरेस्टेड इन बिकमिंग अ रिव्यूअर फॉर दिस प्रोडक्ट। मतलब आप इस प्रोडक्ट का रिव्यू क्यों करना चाहते हो। तो आप यहाँ पर ये लिख सकते हैं कि मेरा एक यूट्यूब चैनल चलता है और मैं इस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग और एक अनबायस्ड रिव्यू करना चाहता हूँ अपने चैनल पर। और भी जो भी अगर आपको जिस लिए भी इस प्रोडक्ट का रिव्यू करना चाहते हैं वो लिख सकते हैं।
उसके बाद ये देखिए दूसरा क्वेश्चन है, हैव यू डन एनी वीडियो रिव्यूज बिफोर, इफ यू डिड प्लीज प्रोवाइड अ लिंक ऑफ इट। यहाँ पूछ रहा है कि आपने इससे पहले भी कोई वीडियो रिव्यू किया हुआ है, अगर हाँ तो उसका यहाँ पर लिंक दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना ये होगा, या तो आपने अगर पहले किसी भी प्रोडक्ट का जो है रिव्यू किया हुआ है, उसकी वीडियो बना के अपने चैनल पर डाली है तो उसका आप लिंक दे सकते हैं। अदरवाइज आप किसी भी प्रोडक्ट का एक नॉर्मल सा रिव्यू बना लीजिए, वीडियो उसकी आप अपने चैनल पर डाल दीजिए और उसका लिंक यहाँ पे दे सकते हैं। और ज़रूरी नहीं आपको प्रोडक्ट नया ही खरीदें, अगर आप जैसे पहले से कोई स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो आप उसका भी रिव्यू दे सकते हैं, उसकी रिव्यू की वीडियो बना सकते हैं और उसका लिंक भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दोनों पे यस यस लिख दे रहा हूँ, क्योंकि बिना आगे यहाँ पर कुछ लिखे मैं आगे बढ़ नहीं सकता हूँ। अभी देखिए आगे हमारे पास नेक्स्ट टैब ओपन हो गया आ गया है, तो यहाँ मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर चेक बॉक्स है, मैं इसको चेक कर देता हूँ। अभी देखिए सबमिट की बटन आ गई है, मैं अब सबमिट कर देता हूँ। अभी देखिए हमारा जो है एप्लीकेशन जो है फॉरवर्ड हो गई है, हमने सबमिट कर दिया है। और एक खास बात इसमें ये है कि जब तक ये इसका टाइम पीरियड चल रहा है, आप इसमें फिर से आप आके इसमें अपनी एप्लीकेशन में जो भी चेंजेस करना चाहे कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे यस यस लिख दिया था, तो मैं बाद में अब यहाँ पे अपने जो भी मैंने वीडियो रिव्यू किए होंगे तो उसका मैं यहाँ पे लिंक दे सकता हूँ। तो ये हो गया, मैंने इसका आपको अप्लाई करके दिखा दिया किस तरह से इस साइट पे अप्लाई करते हैं। तो और मैं आपको बाकी प्रोडक्ट्स के बारे में भी दिखा देता हूँ। अब ये देखिए ये 3D लैंप था, जो ये भी क्राउड टेस्टिंग प्राइस क्या है, फ्री का है, शिपिंग चार्ज इसमें भी कुछ नहीं है। और इसमें आप ये देखिएगा खास बात ये है, इसमें 3 सैंपल्स की यूनिट है। अब दूसरा प्रोडक्ट देखते हैं। और ये देखिए जो हमारा ब्लूटूथ स्पीकर था ये भी फ्री है, इसमें भी 13 दिन बचे हुए हैं और इसके अवेलेबल यूनिट 2 सैंपल्स। तो दोस्तों जो मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाह रहा था, जैसे कि ये बुक लैंप है, यहाँ पर इसकी क्राउड टेस्टिंग प्राइस है, यानी कि ये फ्री नहीं है, ये आपको लगभग $26 इसके लिए देने पड़ेंगे और शिपिंग फ्री है। इसके अवेलेबल यूनिट्स 20 सैंपल्स हैं। देखिए आवर स्पॉन्सर विल ऑफर डिस्काउंटेड सैंपल्स ऑफ 20 एप्लीकेंट इन एक्सचेंज ऑफ बायस्ड रिव्यू। मतलब आपको इसके लिए लगभग $26 देने होंगे, तब ये आपको प्रोडक्ट मिलेगा। और उसमें भी ये केवल 20 लोगों को ही सैंपल ये मिल सकते हैं। तो जरूरी नहीं है कि यहाँ पर जो भी लिस्टेड हो वो हर प्रोडक्ट आपको फ्री में ही उपलब्ध हो। तो पहले आप देख लीजिएगा अप्लाई करने से पहले कि वो आपको फ्री में है या फिर उसके कुछ आपको अमाउंट देना पड़ेगा अगर आप इसमें सिलेक्ट हो जाते हैं। अब इनका एक जो है एक्सपर्ट टेक इनसाइडर रिवार्ड प्रोग्राम भी रहता है। यहाँ पर आप जो है आपको पॉइंट्स मिलते हैं, उसके बदले में आप जो है उसको गिफ्ट से रिडीम कर सकते हैं। जैसे देखिए मैं दिखाता हूँ आपको। जैसे ये देखिए ये घड़ी है, आपको 250 पॉइंट्स पे ये घड़ी आपको मिलेगी अगर आप 250 पॉइंट स्कोर कर लेते हैं। ऐसे ही 350 पॉइंट में आपको ये Xiaomi का हेडफोन मिल सकता है। इसी तरह Xiaomi की लाइट जो है ये भी 350 पॉइंट्स पे जो है मिल सकती है। और यहाँ पे और भी प्रोडक्ट लिस्टेड हैं, जैसे कि वाटरप्रूफ ड्रोन है, ये 750 पॉइंट्स पे है। और ये देखिए एक्शन कैमरा, ये 900 पॉइंट स्कोर करने पर आपको ये मिल सकता है। और ये पॉइंट्स किस तरह से आपको स्कोर करने हैं, वेज टू विन पॉइंट्स। देखिए 10 पॉइंट्स आपको किस चीज़ के लिए मिलेंगे, आंसर अ क्वेश्चन एंड सिलेक्टेड एज द टॉप आंसर बाय यूजर्स। यहाँ पर लोग जो है क्वेश्चन पूछते हैं इस साइट पे, आप अगर उनका आंसर देते हैं और आपका आंसर जो है टॉप आंसर होता है तो आपको 10 पॉइंट्स मिलेंगे। इसी तरह 8 पॉइंट, 5 पॉइंट, 2 पॉइंट, अलग अलग आपके क्राइटेरिया हैं। अगर आप इसमें आते हैं तो आपके पॉइंट्स मिलते हैं और इस तरह से आप अपने पॉइंट्स बढ़ाते जाइए। और जब आपके 250 या 350 पॉइंट्स हो जाते हैं तो आप उसको किसी भी गिफ्ट के बदले में रिडीम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अब मैं ज्ञानेंद्र तिवारी आपसे विदा लेता हूँ। ओके, गुड बाय।